1 लाख रुपए के आसपास आज एक बड़े कमाल का पीसी बिल्ड बन रहा है टेक्ड्रीम स्टोर पर। प्रोसेसर यूज कर रहे हैं इंटेल कोर i5 13500 प्रोसेसर। इसके साथ में हम लोगों ने एक आफ्टर मार्केट एयर कूलर यूज किया, दैट इज द डीप कूल AG400 प्लस। मदरबोर्ड यूज किया गीगाबाइट का B760M DS3H मदरबोर्ड, वाईफाई के साथ में आता है। 2 रैम मॉड्यूल्स यूज्ड है, कॉर्सेल वेंजियंस LPX 16GB रैम टोटल, 8GB के 2 मॉड्यूल 3200 मेगाहर्ट्ज। स्टोरेज यहां पर 1 टेराबाइट की Gen 4 NVMe SSD यूज्ड है, किंगस्टन की NV2। ग्राफिक्स कार्ड देखिए GeForce RTX 4060 Ti Zotac का स्पाइडरमैन एडिशन स्पेशल एडिशन कार्ड है। पावर सप्लाई है कूलर मास्टर की MW650 ब्रोंज V2 पावर सप्लाई। केस है गैलेक्स का रेवोल्यूशन 01 4000GB फैंस के साथ में आता है। कमाल का पीसी बिल्ड लगने वाला है। अपने पीसी बिल्ड करवाने के लिए अपने घर बैठे आज ही आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।